नमस्कार मित्रों, आज मैं आपको कक्षा 7 में काव्य 2 तब याद तुम्हारी आती है के बारे में समझाती हूँ। उनके कवि है राम नरेश त्रिपाठी। उनके बारे में हम समझते हैं। उनका जन्म 1889 को उत्तर प्रदेश में सुल्तानपुर जिले के कोयरीपुर गांव में हुआ था। वे कवि, उपन्यासकार, नाट्यकार और आलोचक थे। उनकी मुख्य काव्य कृतियाँ मिलन, पथिक, स्वप्न और मानसी है। स्वप्न पर उन्हें हिंदुस्तान अकादमी पुरस्कार मिला। उनकी हे प्रभु आनंददाता ज्ञान हमको दीजिए प्रार्थना बहुत प्रसिद्ध है। उनका निधन 1992 को हुआ। सुबह का वातावरण खुशनुमा होता है और प्रकृति का कण कण दर्शनीय होता है। रिमझिम बारिश में सुबह का दृश्य मनमोहक और आकर्षक होता है। प्रस्तुत कविता में इसका सुंदर वर्णन किया गया है। अब बच्चों, मैं कविता के बारे में आप लोगों को समझाती हूँ। जब बहुत सुबह चिड़िया उठकर कुछ गीत खुशी के गाती है, कलियाँ दरवाजे खोल खोल जब दुनिया पर मुस्काती है, खुशबू की लहरें जब घर से बाहर आ दौड़ लगाती है। इस पंक्ति में कवि त्रिपाठी जी ने हमें समझाया है कि जब बहुत सुबह यानी जल्दी जल्दी जब सुबह में चिड़िया गीत गाती है, उनकी आवाज़ हमारे दरवाजे तक आती है, कलियाँ जैसे खिल जाती है, फूल हमें हंसते हुए दिखाई पड़ते हैं, उसकी खुशबू जैसे हमारे घर में दौड़ लगाती है और बाहर से वो खुशबू हमें आनंदित करती है। ऐसा वातावरण सुबह का होता है। आगे दूसरी पंक्ति में, हे जग के सृजनहार प्रभु तब याद तुम्हारी आती है। यानी जब ऐसा वातावरण बन जाता है सुबह में, तब हमें किसकी याद आती है? तो सृजनहार जिसने जग बनाया है, दुनिया बनाई है, ऐसे प्रभु की याद हमें आती है। जब छमछम बूंदें गिरती है, बिजली चमचम कर जाती है, मैदानों में वन बागों में जब हरियाली लहराती है। इसका अर्थ है जब बारिश होती है, आकाश में बिजली चमकने लगती है, मैदानों में बागों में हरियाली लहरा जाती है, तब हमारे मन में प्रभु की याद आती है। आगे, जब ठंडी ठंडी हवा कहीं से मस्ती ढोकर लाती है, हे जग के सृजनहार प्रभु तब याद तुम्हारी आती है। इसका अर्थ है कि जब सुबह में हमें हवा कैसी लगती है बच्चों, तो ठंडी ठंडी, और उस हवा में हम मस्त हो जाते हैं, तो उस वक्त भी हमें ये जग के सृजनहार यानी पूरी दुनिया को बनाने वाले भगवान की याद आती है। आगे इस कविता के शब्दार्थ को हम देखेंगे। चिड़िया यानी पंछी, लहर तरंग, सृजनहार सृष्टि की रचना करने वाला प्रभु, हरियाली यानी हरा भरा, और खोना यानी बोझ उठाना।